Hello everyone and welcome back to Legal Notes. Hope you all are doing great. So today's video is about Indian Penal Code. Yeah, we'll be doing section 1 to 5 of IPC. But before we start, I want to tell you that there were some requests about Companies Law and CPC and Evidence Act, but I am not able to upload those videos till now. And I really apologize for that because, you know, I have to go through those subjects, especially the Evidence Act and CPC, to upload videos. And I don't have much spare time to go through those subjects. But I assure you that as soon as I get some spare time, I'll upload those videos, I'll go through those subjects. And it will be probably by next week that I'll be uploading those videos on CPC and Evidence Act. Till then, please cooperate and please keep on liking, sharing and do subscribe to this channel. So starting with our video, that is Indian Penal Code. Okay, regarding Indian Penal Code, we need to keep in mind four things. First thing is that this is a criminal law. It's not a civil law, it's criminal law. Second thing is that it was passed in the year 1860, but it was commenced on 1st January 1862. Third thing is that this Indian Penal Code has 511 sections. And fourth thing is obviously the meaning of Indian Penal Code. Indian Penal Code, kya aata hai dimag mein jab hum sunte hain? Obviously, iska Hindi meaning hai Bhartiya Dand Sanhita. उसको भी सुनते हैं तो क्या आता है दिमाग में? फर्स्ट वर्ड जो है इंडियन पिनल कोड का वो है इंडियन, या हिंदी में देखें तो भारतीय. दैट मींस दैट रिप्रेजेंट्स द प्लेस वेयर दिस कोड इज एप्लीकेबल, दैट इज इंडिया और भारत. सेकंड वर्ड हेयर इज पिनल. पिनल मींस पनिशमेंट और दंड. पनिशमेंट रिगार्डिंग द क्रिमिनल ऑफेंसेस. आई मे add this, criminal offenses. I told you we Indian Penal Code is a criminal law, so punishments regarding criminal offenses. Third thing is code. Code means a document. Whenever we will study this word code in law, we will consider it as a document. So gathering it up all, we have the definition here that a document which contains punishments regarding the criminal offenses committed within the territories of Indian subcontinent. Okay, that's all. Now starting with section 1. This act shall be called Indian Penal Code and shall extend to the whole of India except the state of Jammu and Kashmir. The first line of this section states that the name of this code is IPC or say Indian Penal Code. Second line states the application of this code, where this code is applied. So IPC is applied to the territory of India, all over Indian subcontinent except the state of Jammu and Kashmir. The state of Jammu and Kashmir is not within the boundaries of IPC. Although it's a territory of India, but still IPC is not applicable to Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir ka apna khud ka ek penal code hai. It has its own penal code which is applicable there. तो आईपीसी पूरे इंडिया में एप्लीकेबल है, अप्लाई होता है, बट ये जम्मू एंड कश्मीर में अप्लाई नहीं होता. तो एज आई टॉक्ड हेयर अबाउट टेरिटरी ऑफ इंडिया, इंडिया की टेरिटरी को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? इंडिया की टेरिटरी को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 1 सेक्शन 3 में डिफाइन किया गया है. इन द सेक्शन 3, आर्टिकल 1 सेक्शन 3 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, द टेरिटरी ऑफ इंडिया इज डिफाइंड एज, इट इंक्लूड्स फोर मेन थिंग्स. चार मेन चीज़ें इसमें इंक्लूड होती हैं. फर्स्ट इज़ टेरिटरीज ऑफ द स्टेट. ऑब्वियसली
when we will be studying it under IPC. Territories of state will exclude Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir nahi hoga. State territories of state. Second is union territories. The 7 union territories, the 28 states. Third is such other territories as may be acquired. Aisi territories jo India ne acquire ki hun. Fourth are the territorial waters of India. So, four things constitute the Indian territory. Territories of the state, union territories, territories as may be acquired, and the territorial waters of India. First section is complete here. We'll move on to section 2. Okay. It says every person shall be liable to punishment under this code and not otherwise for every act or omission contrary to the provision thereof of which he shall be guilty within India. ये act बताता है कि हर कोई बंदा punishment के लिए liable होगा जो कि हर कोई बंदा इस code के under punishment के लिए liable होगा जो कि ऐसा कोई काम करता है जो इस कोड के अंडर या लॉ के अंडर क्राइम है ऐसा कोई काम को करने को स्किप करता है जिसका ओमिशन क्राइम है जिसको ना करना क्राइम है वो इस लॉ के अंडर पनिशेबल होगा इस कोड के अंडर पनिशेबल होगा वो सो इसका ऑपरेशन देखते हैं सेक्शन 2 के अंडर हम देखते हैं कि जो आईपीसी है वो इंट्रा टेरिटोरियली भी अप्लाई होता है और एक्स्ट्रा टेरिटोरियली भी अब इंट्रा और एक्स्ट्रा मींस इंट्रा मींस विद इन एंड एक्स्ट्रा मींस आउटसाइड तो टेरिटोरियल हम इंडियन पिनल कोड पढ़ रहे हैं तो इंडियन पिनल कोड की टेरिटरी क्या है इंडिया इंट्रा टेरिटोरियल मींस विद इन इंडियन टेरिटरी एंड एक्स्ट्रा टेरिटोरियल मींस आउटसाइड इंडियन टेरिटरी इंट्रा टेरिटोरियल हम देखें तो ये सेक्शन 2 के अंदर हम पढ़ रहे हैं इंट्रा टेरिटोरियल मींस ऐसा कोई भी क्राइम अगर कोई पर्सन करता है इंडिया की बाउंड्रीज के अंडर वो पनिशेबल होगा इस लॉ इस कोड के अंडर चाहे वो एक इंडियन सिटीजन हो चाहे वो फॉरेनर हो डजंट मैटर वो अगर इंडियन टेरिटरी के अंदर क्राइम कमिट कर रहा है तो इंडियन पिनल कोड उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा चाहे फॉरेनर हो चाहे इंडियन सिटीजन हो एप्लीकेबल होगा अगर वो इंडियन टेरिटरी के अंदर क्राइम कर रहा है तो ये हो गई इंट्रा टेरिटोरियल की बात अब हम बात करते हैं एक्स्ट्रा टेरिटोरियल की एक्स्ट्रा टेरिटोरियल वी विल बी स्टडिंग अंडर सेक्शन 3 and 4 सो इट स्टेट्स क्राइम कमिटेड आउटसाइड इंडियन टेरिटरी बाय एन इंडियन नेशनल अगर कोई इंडियन पर्सन किसी बाहर दूसरी कंट्री में क्राइम करता है तो वो आईपीसी के अंडर उसको ट्राई किया जाएगा आईपीसी के अंडर वो पनिशेबल होगा ओके कोई अगर इंडियन पर्सन आउटसाइड द इंडियन टेरिटरी अगर कोई क्राइम कमिट करता है इंडियन नेशनल इट मे बी इंडियन सिटीजन स्पेशली अगर उस पर्सन के पास बाहर की किसी कंट्री की सिटीजनशिप है तो वो आईपीसी के अंडर पनिशेबल नहीं होगा आईपीसी के अंडर इंडियन सिटीजन या इंडियन नेशनल अगर कोई बाहर दूसरी कंट्री में जाकर क्राइम करता है और वो कंट्री इंडिया को उस सिटीज़न को सौंप देती है दो चीज़ें हो सकती है या तो वो कंट्री खुद ट्राई करे या इंडिया को सौंप दे और अगर वो इंडिया को सौंप देती है तो वो पर्सन यहाँ पर पनिशेबल बाय लॉ होगा उसको यहाँ पर ट्राई किया जाएगा ये सेक्शन 3 and 4 के अंडर एक्स्ट्रा टेरिटोरियल आते हैं अब हम बात करते हैं सेक्शन 3 की Punishment of offences committed beyond but which by law may be tried within India. इस चीज़ के बारे में बात करेंगे जो इंडिया के बाहर कमिट हो रही हैं पनिशमेंट जो ऑफेंसेस कमिट हो रहे हैं पर उसकी पनिशमेंट इंडिया में दी जाए यानी कि वी आर टॉकिंग अबाउट एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ऑफेंसेस हेयर एनी पर्सन लाइबल बाय एनी इंडियन लॉ टू बी ट्राइड फॉर एन ऑफेंस कमिटेड बियॉन्ड इंडिया शैल बी डेल्ट विद अकॉर्डिंग टू द प्रोविजन्स ऑफ दिस कोड फॉर एनी एक्ट कमिटेड बियॉन्ड इंडिया इन द सेम मैनर एज इफ सच एक्ट हैड बीन कमिटेड विद इन इंडिया तो इसको सिंपल लैंग्वेज में अगर हम देखें तो इसमें कहा गया है कि ऐसा कोई भी काम अगर कोई इंडियन सिटीजन दूसरी कंट्री में करता है जो काम इंडिया में एक क्राइम माना जाता है और वो दूसरी कंट्री में सेम वही काम करता है बेशक वहाँ पर वो क्राइम ना हो वो इंडिया में उस चीज़ के लिए पनिशेबल होगा अंडर दिस कोड
मान लीजिए अडल्ट्री है, इंडिया में इट इज़ पनिशेबल बाय लॉ, बट बाहर लाइक इन अमेरिका अडल्ट्री इज़ नॉट पनिशेबल, तो वो इंडियन सिटीज़न इंडिया में ट्रायल किया जाएगा उस इंडियन सिटीज़न का. ओके, एनीथिंग विच इज़ पनिशेबल बाय लॉ इन इंडियन टेरिटरी एंड दैट एक्ट इज़ कमिटेड बाय एन इंडियन सिटीज़न आउटसाइड इंडियन टेरिटरी, ही विल बी पनिशेबल बाय लॉ एंड ही विल बी ट्राइड अंडर आईपीसी इन इंडिया. So this section provides that an act constituting offense in India shall also be an offense when committed outside India by an Indian national. As I told you, अगर इंडिया में वो चीज़ क्राइम है और वो पर्सन बाहर जाकर उसे करता है किसी दूसरी कंट्री में, तो इंडिया में उसका ट्रायल किया जाएगा. If an Indian national does an act in a foreign country which is not an offense in that country, ये भी मैंने आपको बता दिया adultery का, वो फिर भी इंडिया में prosecute किया जाएगा. Now next thing is if a foreign citizen living on foreign land commits a crime against an Indian national, then the foreigner can also be prosecuted in India. अगर मान लीजिए कोई foreign citizen है और वो फॉरेन लैंड पे कोई क्राइम कमिट करता है किसी इंडियन नेशनल के अगेंस्ट, तो वो फॉरेनर इंडिया में प्रोसिक्यूट किया जा सकता है. फॉर एग्जांपल ले लीजिए, एक पाकिस्तानी नेशनल है नेम्ड ए, सॉरी आई हैव टू क्लोज इट, सो लेट्स सपोज एक पाकिस्तानी नेशनल है नेम्ड ए जिसका कि कराची में एक बिजनेस है, और एक इंडियन नेशनल है नेम्ड बी. अब जो ए है वो बी को झूठा रिप्रेजेंटेशन देता है, उसको फॉल्स रिप्रेजेंट, उसको गलत तरीके से फंसता है. ही सेज दैट ही वुड शिप राइस टू बी, ए वुड शिप राइस टू बी ऑन रिसीप्ट ऑफ मनी. उसको कहता है कि अगर बी पहले उसको मनी दे देता है तो ए राइस भेज देगा इंडिया में, बट वो ऐसा नहीं करता. बी ने पैसे दे भी दिए पर वो राइस नहीं भेजता, तो उसने ये फ्रॉड किया. अब जब ए जो है कराची से इंडिया आता है, बॉम्बे अराइव होता है, तो वो इस फ्रॉड के लिए अरेस्ट किया जाता है और उसको इंडिया में उसका प्रोसिक्यूशन होता है, इंडिया में उसका ट्रायल होता है. तो इट्स स्टेट्स दैट अगर कोई फॉरेन सिटीज़न फॉरेन लैंड पे रहता हुआ इंडियन सिटीज़न के खिलाफ कोई क्राइम करता है तो वो इंडिया में ट्रायल के लिए लायबल होगा. नाउ कम सेक्शन 4, एक्सटेंशन ऑफ कोड टू एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ऑफेंसेस. सो सेक्शन 4 भी एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ऑफेंसेस के साथ डील करेगा. द प्रोविजन ऑफ दिस कोड अप्लाई ओनली ऑल्सो टू एनी ऑफेंस कमिटेड बाय फर्स्ट एनी सिटीजन ऑफ इंडिया इन any place without and beyond India. Second is any person on any ship or aircraft registered in India wherever it may be. Third is any person in any place without and beyond India committing offense targeting a computer resource located in India. Okay, extraterritorial offenses, first thing तो साफ है, इंडिया से बाहर अगर वो कोई ऑफेंस करता है, कोई क्राइम करता है तो. सेकेंड इज कोई पर्सन अगर किसी शिप या एयरक्राफ्ट में जो कि इंडिया में रजिस्टर्ड है अगर उस पर क्राइम करता है, चाहे वो फॉरनर हो चाहे वो इंडियन हो, वो उसका प्रोसिक्यूशन इंडिया में होगा. थर्ड थिंग इज कोई ऐसा पर्सन जो कि इंडिया के बाहर है पर वो इंडिया में किसी कंप्यूटर रिसोर्स को लोकेट करके उसको टारगेट करता है, वो ऑफेंस करता है से साइबर क्राइम एज इट सेज, तो भी वो आईपीसी के अंडर इंडिया में प्रोसिक्यूट हो सकता है. हेयर आर व्हेन एन ऑफेंस इज कमिटेड बियॉन्ड द लिमिट्स ऑफ इंडिया बट द ऑफेंडर इज फाउंड विद इन द टेरिटोरियल लिमिट्स ऑफ इंडिया देन टू कोर्सेज आर ओपन. अगर कोई पर्सन इंडिया के लिमिट से बाहर रह के क्राइम करता है पर वो ऑफेंडर इंडिया में मिलता है, तो दो बातें हो सकती हैं. पहली तो या तो वो उसकी कंट्री में दिया जा सके,
जहाँ ऑफेंस कमिट किया था उसने, उस कंट्री को सौंप दिया जाए, या सेकेंड थिंग वो इंडिया में उसका ट्रायल हो. आई टोल्ड यू दिस अर्लियर ऑल्सो, दो बातें होंगी, या तो इंडिया वाले उसका ट्रायल लेंगे, उसको प्रोसिक्यूट करेंगे, या जिस कंट्री में ऑफेंस हुआ है, जिस कंट्री को बिलोंग करता है, वहाँ उसको सौंप दिया जाएगा. अब इसमें ऑफेंसेस हैं, तीन टाइप के ऑफेंसेस हम एक्स्ट्रा टेरिटोरियल में इसमें पढ़ रहे हैं, लैंड ऑफेंसेस, हाई सीज ऑफेंसेस एंड एयरक्राफ्ट ऑफेंसेस. सो स्टार्टिंग विद द लैंड ऑफेंसेस, लैंड ऑफेंसेस को हम तीन टाइप में देखते हैं. अगर कोई फॉरनर इंडियन लैंड पे कोई ऑफेंस करे तो वो आईपीसी के अंडर, आईपीसी सेक्शन 4 में बोला गया, आईपीसी के अंडर वो प्रोसिक्यूट किया जाएगा. सेकेंड थिंग इज, कोई इंडियन फॉरेन लैंड पर, कोई इंडियन फॉरेन लैंड पर कोई क्राइम कमिट करता है और वहाँ पर, तो इंडिया में उसका प्रोसिक्यूशन हो सकता है. थर्ड थिंग इज, अगर कोई इंडियन ही इंडियन लैंड पर कोई क्राइम कमिट करता है तो उसका इंडिया में प्रोसिक्यूशन होगा. तो लैंड पे अगर हम देखें तो तीन कैटेगरीज में, एनी फॉरनर ऑन इंडियन लैंड, एनी इंडियन ऑन फॉरेन लैंड और एनी इंडियन ऑन इंडियन लैंड. सेकेंड थिंग इज हाई सीज, यानी कि इन सी वाटर्स. फर्स्ट थिंग इज ऑन इंडियन शिप्स ऑन हाई सीज, अगर कोई इंडियन शिप कहीं भी किसी भी सी में है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट इंडियन वाटर्स, कहीं भी किसी भी सी में है, तो और अगर उस शिप पे कोई या तो फॉरनर हो या इंडियन पर्सन कोई क्राइम कमिट करेगा तो वो आईपीसी के अंडर एप्लीकेबल होगा, आईपीसी के अंडर वो पनिशेबल होगा. सेकेंड थिंग इज ऑन फॉरेन शिप्स इन टेरिटोरियल वाटर्स ऑफ इंडिया, अगर कोई फॉरेन शिप है उस पर, कोई फॉरेन शिप इंडिया के वाटर्स में है इन इंडियन सी, और उस पर कोई क्राइम कमिट होता है तो भी वो इंडियन लॉ के अंडर पनिशेबल होगा, इंडियन लॉ के अंडर उसको ट्राई किया जाएगा. थर्ड थिंग इज एयरक्राफ्ट्स, इन एयरक्राफ्ट, इफ एनी एयरक्राफ्ट इज रजिस्टर्ड इन इंडिया, विच इज रजिस्टर्ड इन इंडिया, वेयर एवर इट मे बी, एंड एनी क्राइम इज कमिटेड ऑन दैट एयरक्राफ्ट, दैट पर्सन विल बी लायबल फॉर पनिशमेंट अंडर आईपीसी. सेक्शन 4 के अंडर हमने तीन ऑफेंसेस देखे, लैंड ऑफेंसेस, हाई सीज ऑफेंसेस एंड एयरक्राफ्ट ऑफेंसेस. लैंड ऑफेंसेस इंक्लूड थ्री पार्ट्स, फॉरनर्स ऑन इंडियन लैंड विच कमिट्स क्राइम, इंडियंस ऑन इंडियन लैंड विच कमिट क्राइम, एंड इंडियंस ऑन फॉरेन लैंड विच कमिट क्राइम. अंडर हाई सीज वी रेड अबाउट टू पार्ट्स, फर्स्ट ऑन इंडियन शिप्स ऑन हाई सीज और इन एनी सी, एनी क्राइम कमिटेड ऑन ships registered in India. Second is any foreign ship in Indian waters, Indian territorial waters. Third, we read about aircrafts, any aircraft registered in India, wherever it may be. Okay, aircraft mein ek cheez hai, hum like waters are divided territorially, but sky is not territorially divided. तो ये यहाँ नहीं कहा जा सकता कि कोई अगर फॉरेन कोई एयरक्राफ्ट इंडियन स्काई में हो, दैट इज़न्ट एप्लीकेबल हेयर. सो कमिंग टू सेक्शन 5, सर्टेन लॉज नॉट टू बी अफेक्टेड बाय दिस एक्ट. सेक्शन 5 में वो लॉज बताए गए हैं जो आईपीसी के अंडर अफेक्ट नहीं किए जा सकते. नथिंग इन दिस एक्ट शैल अफेक्ट द प्रोविजंस ऑफ एनी एक्ट फॉर punishing mutiny and desertion of officers, soldiers, sailors or airmen in the service of the government of India of the provisions of any special or local law. तो इसमें बोला गया कि ऐसा कोई भी एक्ट जो कि और स्पेशल या लोकल लॉ के अंडर है वो आईपीसी के अंडर नहीं ट्राई किया जा सकता. अगर कोई ऑफेंस विच कम्स अंडर स्पेशल और लोकल लॉज वो आईपीसी के अंडर नहीं किया जाएगा. इसमें मार्शल लॉज भी इंक्लूड होते हैं. सो हेयर कम्स दिस, ज्यूरिसडिक्शन ऑफ कोर्ट एक्सक्लूड्स. क्या एक्सक्लूड करता है? किसी स्पेशल और लोकल लॉ को, जो भी उनके अंडर प्रोविजंस हैं वो आईपीसी के अंडर ट्राई नहीं किए जा सकते. इसमें मार्शल लॉ भी आता है और एक्ट ऑफ स्टेट भी आता है. तो स्पेशल और लोकल लॉ की बात करें
If the special or local law includes the application of IPC, then only it will be applicable, otherwise not. IPC especially a local law ke case mein applicable ho sakta hai. It can be applicable, but only when it is said there, it is written there that this act needs to be tried under IPC. अगर वहाँ कहा गया है कि IPC के अंडर इसको ट्राई किया जा सकता है तो ही वो एप्लीकेबल होगा, अदरवाइज़ IPC स्पेशल और लोकल लॉ के केस में एप्लीकेबल नहीं होगा. नो पर्सन कैन बी पनिश्ड फॉर सेम ऑफेंस अंडर बोथ स्पेशल लॉ एंड IPC. ऑर्डिनरली स्पेशल लॉ इज अप्लाइड. अगर कोई ऑफेंस IPC के अंडर भी आ रहा है और स्पेशल लॉ के भी अंडर आ रहा है तो वो दोनों के लिए उस एक्ट एक ऑफेंस के लिए दो दो बार उसको पनिशमेंट नहीं दी जा सकती. ज़्यादातर क्या होता है, कॉमनली क्या होता है कि उसको स्पेशल लॉ के अंडर ही उसको प्रोसिक्यूट किया जाता है, आईपीसी के अंडर नहीं. नाउ कम्स द मार्शल लॉ. मार्शल लॉ में एज वी नो मार्शल लॉ में ऑफिसर्स लॉ जो होते हैं लाइक एयरमैन हो गए, सोल्जर्स हो गए, नेवी जो नेवी पर्सनस हो गए वो मार्शल लॉ के हैं. जो मार्शल लॉ अगर कोई ये ऑफिसर्स या जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स अगर कोई क्राइम कमिट करते हैं वो सब मार्शल लॉ के अंडर रहेगा, उसके ऊपर आईपीसी का बस नहीं चलता. आईपीसी विल नॉट बी एप्लीकेबल ऑन क्राइम्स कमिटेड बाय द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स. नाउ थर्ड कम्स द एक्ट ऑफ स्टेट. एनी एक्ट डन बाय स्टेट और द इंडियन गवर्नमेंट वी मे से. Act of state is an act which is injurious to the person or property of some person who is not a subject of India. This is an act against a person which is not a national of India, against the property of a person who is not a national of India. What is act of state? Act of state is an act against any person or property of a person who is not a national of India. The act is done by some representative of the government of India. और ये act कोई Indian government का representative करता है. As I said, act of state, state here means the government of India. अगर government किसी foreign national के against कोई कदम लेती है, कोई act करती है, that is not punishable under IPC. Okay, so this was it for today's video and I hope you like it. If you like it, please do hit the like button, share with your friends and subscribe to my channel and also comment down below how do you like it. And the next video will be about Memorandum of Association of Companies Law. So yeah, it's a bye-bye for now.